आइए हम दिखाते हैं कि किस तरह ये बड़ी पाइपलाइन फटी और इससे कितना नुकसान हुआ। ये देखिए, डेढ़ स्क्वायर माल के पीछे 10 मिनट के भीतर पाइपलाइन फट गई। टेस्टिंग का हजारों लीटर पानी बर्बाद हो गया है। लोगों के मुताबिक जब पाइपलाइन फटी तो 10 से 15 फीट ऊंचाई तक ये पानी गया। आप इससे खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जल निगम ने इस पाइपलाइन बिछाने में कितना भ्रष्टाचार किया है। पाइपलाइन से अभी भी पानी तेज रफ्तार में निकल रहा, सड़क भी फटती चली जा रही, गिट्टियाँ उखड़कर सड़क पर भी चुकी हैं और लगभग आधा किलोमीटर तक ये पानी फैल चुका है, जिसके कारण ट्रैफिक बंद कर दिया गया है। क्या देखा आपने? हमने देखा यहाँ बस खड़ी थी, हाँ। हम सामने बैठे थे, अचानक सब लोग चिल्लाने लगे पीछे करो, बस पीछे करो, बस पीछे करो, बस पीछे करी गई। हाँ। जब तक हम यहाँ आए तब तक यहाँ से फव्वारे निकलने शुरू हो गए, काफ़ी ऊंचे तक पाइपलाइन फट के गई शुरू में। हाँ। उसके बाद पानी का लेवल धीरे धीरे डाउन हुआ, कम से कम हजारों लीटर पानी यहाँ बह चुका हो।